हेलो फ्रेंड्स, आई होप ऑल यू आर डूइंग वेल। आप सब लोग सकुशल होंगे और अच्छे से अपनी प्रिपरेशन भी कर रहे होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि मैं डेली करंट अफेयर्स की वीडियोस को लेकर के आ रहा हूं, आज हम देखेंगे 6 सितंबर 2018 के करंट अफेयर्स, जो कि टॉप 10 क्वेश्चन ही मैं कराता हूं। आप लोगों को पता है दोस्तों, ये जो करंट अफेयर्स हैं आप लोगों के आने वाले यूपी ट्रिपल एस सी वीडियो एग्जामिनेशन 2018 के दृष्टिकोण से भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मैं बस यही चाहता हूँ, अगर आप लोगों को करंट अफेयर्स का क्वेश्चन भी आए तो आप लोग छोड़ ना पाएँ, ठीक है। सारे के सारे करंट अफेयर्स के क्वेश्चन भी कर दें। तो जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारतीय नौसेना ने कहाँ पर प्रसिद्ध काकाडू कप 2018 जीता। तो दोस्तों, इन्होंने जो जीता है वो हुआ था ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में जीता है, तो याद रखिए ऑस्ट्रेलिया में हुआ ये, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन किस ध्रुव के पास अपना पहला विदेशी उपग्रह ग्राउंड स्टेशन स्थापित करने की योजना बना रहा है। तो दोस्तों, ये जो है यह है उत्तरी ध्रुव, ठीक है। किस ध्रुव पर? उत्तरी ध्रुव पर, तो याद रखिएगा उत्तरी ध्रुव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय विमानन शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया। तो दोस्तों, ये किया गया है नई दिल्ली में, ठीक है। कहाँ पे? नई दिल्ली में किया गया है, तो आप लोगों को याद रखना नई दिल्ली। नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में भारत ने कितने अन्य देशों के साथ सुनामी मॉक ड्रिल में भाग लिया। दोस्तों, अगर कुल देशों की बात की जाए तो कुल देश 23 थे, और एक कहाँ पर हुआ दोस्तों? ये हुआ हिंद महासागर में हुआ, ठीक है। हिंद महासागर में हुआ, और इसका नाम क्या था दोस्तों? इसका नाम था IO वेव 18, ठीक है। IO वेव 18 इसका नाम था, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में वन नेशन वन कार्ड नीति लागू करने की घोषणा की है, किसने की है? दोस्तों, ये की है नीति आयोग ने, ठीक है। इसके अंतर्गत क्या होगा, जैसे कि दोस्तों आप लोग जानते हैं कि दिल्ली में जो मेट्रो का कार्ड होता है उसी से दिल्ली की जो बसें होती हैं उनमें भी सफ़र किया जा सकता है। तो दोस्तों, इनका ये मानना है कि एक कार्ड एक नेशन की जब नीति लागू हो जाएगी तो उससे क्या होगा, आप लोग पूरे भारत में एक कार्ड के थ्रू ट्रैवलिंग कर सकते हो, ठीक है, बसों वगैरह में। तो ये है दोस्तों वन नेशन वन कार्ड नीति, ठीक, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किस राज्य सरकार ने BPL परिवारों की महिलाओं को मुफ्त में मोबाइल देने की घोषणा की? ये दोस्तों की है राजस्थान सरकार ने। राजस्थान की जो CM है वो है वसुंधरा राजे, और यहाँ के जो राज्यपाल हैं उनका नाम आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है, इतना तो ध्यान रखा करिए कम से कम। दोस्तों, ये इसलिए देने की घोषणा की है ताकि जितनी भी सरकारी योजनाएं हैं उन लोगों तक ईजिली पहुँच सके, ठीक है। उनकी जानकारी उन लोगों तक पहुँचती रहे। दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से सेवानिवृत्ति की घोषणा की है? दोस्तों, ये हैं एलिस्टर कुक। एलिस्टर कुक जो हैं वो इंग्लैंड के हैं, ठीक है। इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, तो आप लोग जानते भी होंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किस पेमेंट कंपनी ने म्यूचुअल फंड डोमेन में प्रवेश किया है? दोस्तों, इसका नाम है पेटीएम मनी, ठीक है। पेटीएम मनी ने हाल ही में पेमेंट कंपनी जो है पेटीएम, उसने म्यूचुअल फंड डोमेन में प्रवेश किया है, तो इस बात को याद रखिएगा। नेक्स्ट है, खिलाड़ी आर्थर परेरा का हाल ही में निधन हो गया है, इनका संबंध किस खेल से था? दोस्तों, ये थे फुटबॉल खेलते थे, ठीक है। क्या खेलते थे? फुटबॉल खेलते थे, और ये कहाँ से थे दोस्तों? मुंबई, ठीक है। मुंबई, मुंबई के लिए भी फुटबॉल खेली इन्होंने, तो याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में USIVC द्वारा अपना पहला इंडिया आइडिया सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जा रहा है? दोस्तों, ये किया जा रहा है मुंबई में, ठीक है, मुंबई में। तो आप लोग को याद रखना है, ठीक, मुंबई में किया जा रहा है। तो दोस्तों, कल मैंने जो क्वेश्चन पूछा था वो क्वेश्चन ये था कि बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? ये है दोस्तों खिलजी, ठीक है। खिलजी ने जीता था, तो याद रखेंगे आप लोग, ऑप्शन नंबर B सही है। आज का जो क्वेश्चन है वो ये है कि मुगल काल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपना कारखाना स्थापित किया था? क्या मद्रास में किया था, क्या कलकत्ता में किया था, मुंबई में किया था, सूरत में किया था? तो जो भी आप लोगों को सही आंसर लग रहा है आप लोगों को सिर्फ कमेंट बॉक्स में उसे टाइप करना है, और ये ज़रूर बताइएगा कि राजस्थान के जो राज्यपाल हैं उनका नाम क्या है, ठीक है। दोस्तों, कल हमारी जो लाइव क्लास हुई थी यूपी ट्रिपल एस सी वीडियो मतलब ग्राम विकास अधिकारी परीक्षा 2018 से, वो हुई थी लाइव क्लास 96। आज हमारी होगी लाइव क्लास 97, ठीक है। आज आप लोगों को जो तैयार करना है वो कल जितना पूछा था उससे आगे का, जिनके पास बुक्स है बुक से पढ़ें, और जिनका PDF है PDF से पढ़ें, या फिर PDF आप लोगों को चाहिए तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं इस नंबर पे 94 56 98 10 97 पे आप मुझे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है।
तो डेली हम लोग लाइव क्लास करते हैं रात 8:30 से 9:30 बजे तक। और ग्रामीण प्रवेश में कवर कर चुका हूँ अनअकैडमी पर, जिन लोगों ने नहीं देखा है वो देख लीजिए, क्योंकि ग्राम विकास सरकारी परीक्षा 2018 की दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप लोगों को किस तरीके से अनअकैडमी फॉलो करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया होगा, वहाँ पे टैप करना है और वहाँ टैप करने के बाद आप मुझे वहाँ पे जाकर के फॉलो कर दीजिए, बस इतना करना है। दोस्तों आज अनअकैडमी पे आप लोगों को बाकी वीडियो मिल जाएंगी, जो कि शाम को मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछूंगा उन वीडियो से, ठीक है। तो याद जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं यार रात फिर 8:30 बजे लाइव क्लास में। और आज हो सकता है मैं यूपी जीके के लिए भी कुछ करूँगा, आप लोगों को वीडियोस प्रोवाइड कराऊंगा। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, और पढ़ते रहिए आप लोग, और मिठाई ज़रूर खिलाइएगा सिलेक्शन होने पर।